कहानी शुरू होती है एक नन्ही सी चतुर गिलहरी से जिसका नाम छुटकी है। छुटकी खेतों के किनारे बसने वाले एक बड़े बरगद के पेड़ में रहती है। वहीं खेतों के किनारे ही रहता है एक नटखट कुत्ता, टफी। टफी और छुटकी की दोस्ती बड़ी ही अनोखी है। दोनों खेलने के साथ साथ एक दूसरे की मदद भी करते हैं। एक दिन छुटकी के पेड़ का डाला टूटकर गिरने वाला है, खास जिससे उसका घर नष्ट होने वाला है। लेकिन टफी ने अपनी मजबूती का प्रयोग करके बचा लिया छुटकी का घर। इसी तरह जब टफी के लिए खेतों की फसलों में से खाने की चीज़ें लेने में दिक्कत होती है, लोमड़ी से बचने में, तो छुटकी उसकी मदद करती है। इन दोनों की दोस्ती बताती है हमें मित्रता, सहयोग और प्यार की गहराई के बारे में।